Hello children, welcome to your English video class. Children, I hope you all are fit and safe in your home. Children, still schools are closed and your online classes are there for you. You are not able to go to school to study. आपको घर से ही पढ़ना पड़ रहा है. आपको अपना online class और video class आपके लिए compulsory हो गया है क्योंकि अभी have no other option. So stay safe at your home and do attend your online classes regularly, watch videos regularly, complete your work on time and participate in the activities that are held for you, that are conducted for you during the week. Children, coming to the topic, we were doing chapter 1 since past many videos. In chapter 1, My Mother and I, the explanation part I have already covered. I have started the exercise of this chapter. So in today's video, we will continue the exercises that we are doing. जो इस chapter के पीछे, at the end of the chapter जो exercises हैं, वो हम continue करेंगे. इस chapter के comprehension जो है, वो मैंने आपको करवा दिया है. Comprehension A, B, C, ये तीनों मैं पूरे करवा चुकी हूँ. Comprehension A था true false, that we have done. Comprehension का जो B part था, that was related to the information about Pihu's mother, that we have done. C part में some pictures were given and you have to write the word, correct word below those pictures, that also we have done. Then grammarly is related to sentences. In that we have done first part of grammarly we have done. Second part we were doing. First part jo tha, that was related to jumbled words were given. You have to rearrange those jumbled words and you have to make them, you have to arrange them in a meaningful sentence, and then you have to rewrite those words. That also we have completed. This one we were doing this. इसमें क्या कर रहे थे हम, ये मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन करूंगी. बट बिफोर दैट लेट मी एक्सप्लेन यू अबाउट सेंटेंसेस, क्योंकि ये सेंटेंस से था. व्हाट इज अ सेंटेंस? सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड विच गिव्स अ कंप्लीट सेंस. इट्स अ ग्रुप ऑफ वर्ड विच आर रिटन इन सच अ मैनर दैट इट गिव्स अ कंप्लीट सेंस, कंप्लीट मीनिंग. अ सेंटेंस ऑलवेज स्टार्ट्स विद अ कैपिटल लेटर एंड इट एंड्स विद अ फुल स्टॉप. ओके, if a sentence asks a question, if there is a question asked in the sentence, then that sentence ends with a question mark. Okay, and if there is a sudden reaction in a sentence, if there is a expression of some feeling in a sentence, then that sentence ends with a exclamation mark. This I have explained in previous video also. Children, related to that sentence only we will be doing in this video, this paragraph. In this paragraph you have to put full stop, question mark and exclamation mark where needed. जहां जहां जैसा जैसा sentence होगा इस paragraph में, accordingly आपको full stop लगाना है, आपको question mark लगाना है और exclamation mark लगाना है. If it is a simple sentence where something is mentioned, a statement is there, you have to put a full stop at the end of the sentence. If there is a sentence where some question is asked, you have to put a question mark. And if there is a sentence where some emotion, some expression is there, some sudden reaction is there, there you have to put exclamation mark. Is it clear? We have done a part of this paragraph. We have done it and we will complete it. Children, the new words of this chapter, this chapter se jo new words hai, wo main aapko end mein dungi. उसके साथ ही आपको मैं मेक सेंटेंसेस भी करवाऊंगी, इसलिए मैंने आपको अभी न्यू वर्ड्स नहीं दिए हैं इस चैप्टर के. आई विल गिव न्यू वर्ड्स. जनरली न्यू वर्ड्स पहले दिए जाते हैं, बट अभी मैं आपको, क्योंकि उसके साथ आपको सेंटेंसेस भी करवाऊंगी, फ्रेम द सेंटेंसेस, इसलिए मैंने आपको न्यू वर्ड्स नहीं करवाए हैं. दैट आई विल डू एट द एंड ऑफ द एक्सरसाइज. जब सारी एक्सरसाइज हम कर लेंगे उसके बाद दूंगी. ठीक है, लेट अस कंप्लीट दिस. इसको देख लेते हैं, ये पैराग्राफ क्या है. इस पैराग्राफ में है, देखिए, आई फाउंड अ किटन बिलो माई बेड दिस मॉर्निंग. यहाँ पे एक सेंटेंस है, आई फाउंड अ किटन बिलो माई बेड दिस मॉर्निंग. ये एक सिंपल सेंटेंस है, सिंपल स्टेटमेंट है. आई फाउंड अ किटन, किटन मतलब कैट्स बेबी. मुझे एक कैट का बच्चा मिला अपने बेड के नीचे आज सुबह ही. आज सुबह मुझे अपने बेड के नीचे एक किटन मिला, एक कैट का बेबी मिला. दिस इज अ सिंपल सेंटेंस.
So we had put a full stop here. यहाँ पे हमने एक full stop लगा दिया है, ठीक है? What a cute animal it was. Now here we are expressing, एक sudden reaction दे रहे हैं. What a cute animal it was. एक expression है. तो यहाँ पे हमने लगाया exclamation mark, ठीक है? But where did it come from? ये question है. But where did it come from? यहाँ पे question पूछ रही कि ये आया कहाँ से? But where did it come from? तो हमने लगाया question mark. Okay? I picked it up. And held it close to me. मैंने इसको उठाया, पिक किया मतलब उठाया और अपने ऐसे पास, उसको अपने पास क्लोजर में उसको अपने क्लोज करके पकड़ लिया. Held. It is a statement. मैंने उसको उठाया और अपने पास ऐसे पकड़ लिया. तो यहाँ पे मैंने लगाया full stop. Till here we have done. ये हम कर चुके हैं, यहाँ तक हम कर चुके हैं अपने पिछले वीडियो में. Got it? अब इसके आगे का कंटिन्यू करेंगे हम, इस पैराग्राफ के को आगे बढ़ाएंगे. इसमें इसके बाद क्या लिखा है? इट इट एम ई डब्ल्यू ई डी. इसको क्या पढ़ेंगे? म्यूट. म्यूट मतलब जो कैट का साउंड होता है ना, कैट के आवाज़, उसको बोलते हैं म्यू. कैट कैसे बोलती है? म्याऊं म्याऊं बोलती है ना. कैसे कैट बोलती है? म्याऊं म्याऊं, उसको बोलते हैं म्यूट. तो इट म्यूट सॉफ्टली, S O F T L Y. तो उसने बहुत प्यार से, बहुत सॉफ्टली उसने म्याऊ म्याऊ की आवाज़ निकाली. अगेन दिस इज अ स्टेटमेंट. इट म्यूट सॉफ्टली, वी विल पुट अ फुल स्टॉप. ओके. वॉज इट हंग्री? क्वेश्चन. वॉज इट H U N G R Y? क्या उसे भूख लगी है? लगी थी. वॉज इट हंग्री? क्वेश्चन मार्क, क्योंकि हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं. क्या उसे भूख लगी थी? क्वेश्चन मार्क. आई टुक इट टू माई आई टी डबल ओ के टुक आई टी इट टी ओ टू एम वाई माई एम ओ टी एच ई आर मदर टू टी ओ टू एस एच ओ डब्ल्यू शो H E R her W H A T what I H A D had F O U N D found. अब यहाँ पर क्या आएगा? देखिए, I took it to my mother. मैं उसको अपनी मम्मी के पास लेकर गई. लेकर जाना, took. मैं उसको लेकर गई. क्यों लेकर गई? To show her what I had found. ये दिखाने के लिए कि मुझे क्या मिला. ठीक है, तो this is a statement. मैं अपनी मम्मी के पास उसको ले गई दिखाने के लिए कि मुझे क्या मिला. ये दिस वॉट इज नॉट ए क्वेश्चन, सिर्फ बता रहे कि हमें क्या मिला. तो दिस इज अ स्टेटमेंट. तो यहाँ हम डालेंगे फुल स्टॉप. क्यों? क्योंकि यहाँ पे कुछ बता रहे हैं, हम सिंपली बता रहे हैं कि मैं उसको लेकर मम्मी के पास गई ये बताने के लिए कि मुझे क्या मिला. सो दिस इज अ सिंपल सेंटेंस विच एंड्स विद अ फुल स्टॉप. शी पोड एस एच ई शी P O U R E D. पोर्ड मतलब कभी लिक्विड को हम एक बर्तन से दूसरे बर्तन में कहीं ढारते हैं ना, डालना, दैट इज कॉल्ड पोरिंग. पोर करना, लिक्विड को आप किसी एक वेसल से दूसरे वेसल में डालते हो तो दैट इज कॉल्ड पोर करना. ठीक है, लिक्विड के लिए यूज होता है पोर. तो शी पोर्ड सम S O M E सम M I L K मिल्क I N N A S A U C E R saucer for it to D R I N K. तो मम्मी ने क्या किया? शी मतलब मम्मी. मम्मी ने क्या किया? शी पोर्ड सम मिल्क. अब मिल्क तो लिक्विड होता है, गीला होता है, तो उन्होंने थोड़ा सा दूध किसमें डाला? इन अ सॉसर. सॉसर क्या होता है? एक बर्तन को बोलते हैं जो थोड़ा सा उसमें डीप डेप्थ होती है उसमें. इट इज़ नॉट लाइक ए बोल. बोल जैसा नहीं होता है. जो बोल होता है, कटोरा होता है तो बहुत गहरा होता है ना, और प्लेट भी फ्लैट होता है, लेकिन जो सॉसर होता है वो थोड़ा सा ऐसे गहरा रहता है. जो कप के साथ सॉसर बोलते हैं ना, कप एंड सॉसर, तो वैसा. तो शी गेव शी पोर सम मिल्क इन अ सॉसर ताकि सॉसर में वो पी सके. फॉर इट टू ड्रिंक, ताकि वो पी ले. तो मम्मी ने क्या किया? शी पोर सम मिल्क इन अ सॉसर फॉर इट टू ड्रिंक,
दिस इज अगेन अ स्टेटमेंट. यहाँ कोई सडन रिएक्शन नहीं है, यहाँ के क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं, यहाँ पे हम एक सिंपल बात बता रहे हैं. तो यहाँ पर हम लिखेंगे फुल स्टॉप. ओके, आपको समझ में आ रहा है ना? यहाँ पर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, कोई रिएक्शन नहीं दिया जा रहा है कि ओ ऐसा कुछ नहीं हो रहा है. तो ये एक सिंपल स्टेटमेंट है, इसीलिए हम यहाँ पर डालेंगे फुल स्टॉप. ओके, और एज यू नो सेंटेंस ऑलवेज स्टार्ट विद कैपिटल लेटर, तो हम कैपिटल से तो स्टार्ट कर ही रहे हैं. अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पर. हाउ क्विकली इट लैप्ड इट ऑल अप, हाउ क्विकली, क्यू यू आई सी के एल वाई, क्विकली इट, एल ए पी पी ई डी, लैप्ड इट ऑल अप. अब यहां देखिए, हाउ क्विकली इट लैप्ड इट ऑल अप. लैप्ड मतलब चाट चाट के पीना. आपने देखा है बिल्ली को दूध पीते हुए, अपने जीभ से वो जब दूध पीती है करके, तो दैट इज कॉल्ड लैपिंग. मतलब दूध को गटक गई, वो दूध पीना, जैसे हम लोग पीते हैं दूध ग्लास में लेके या मग में लेके, तो हम सिप करते हैं या ड्रिंक करते हैं मिल्क को. लेकिन जो एनिमल जो होते हैं दे डू लैपिंग, वो अपनी जीभ से उसको सुड़प सुड़प करके पीते हैं, दैट इज कॉल्ड लैपिंग. तो बिल्ली ने वो दूध जो है बहुत फटाफट पी लिया. वो जो बिल्ली की, नॉट बिल्ली सॉरी, बिल्ली का बेबी किटन, किटन ने दूध फटाफट ख़त्म कर लिया, फटाफट लाप कर लिया उसने. ठीक है, क्योंकि उसको भूख लगी थी, इट म्यूड है ना, वॉज इट हंग्री. तो अब यहाँ पे जो बता रही है या बता रहा है वो एक रिएक्शन की तरह एक एक्सप्रेशन दे रहा है. हाउ क्विकली इट लैप्ड इट अप ऑल, हाउ क्विकली, कितनी जल्दी. ये क्वेश्चन नहीं पूछ रही है कि कितनी जल्दी पी लिया, बताओ कितनी जल्दी पिया, टाइम बताओ कितनी जल्दी पिया. यहाँ पे क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है कि बताओ तो कितनी जल्दी उसने पी लिया. क्वेश्चन तो नहीं पूछ रहे हैं, टाइम तो नहीं पूछ रहे हैं. यहाँ पे एक एक्सप्रेशन बता रहे, हाउ क्विकली इट लैप्ड इट ऑल अप. तो ये एक रिएक्शन है, एक एक्सप्रेशन है हमारा. तो यहाँ पर क्या आएगा, एक्सक्लेमेशन मार्क. बट इट क्वेश्चन, आपको समझ में आ रहा, क्वेश्चन और एक्सक्लेमेशन में फर्क होता है. क्वेश्चन में भी वी वांट आंसर, जब हम क्वेश्चन पूछते हैं तो हमें बदले में क्या चाहिए होता है, आंसर चाहिए होता है. लेकिन यहाँ पे जब एक्सक्लेमेटरी चीज़ें होती हैं तो उसमें हमको आंसर नहीं चाहिए होता, भले वो हाउ व्हाट लिखा हो, है ना, हाउ लिखा होगा व्हाट लिखा होगा, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हमको बदले में आंसर चाहिए. वो रिएक्शन होता है हमारा, एक्सप्रेशन होता है हमारा, व्हाट ए क्यूट बेबी बोलते हैं ना, हाउ क्विकली, इस तरह से. ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन वाला हाउ है, क्वेश्चन वाला नहीं है, इसीलिए हम यहाँ डालेंगे एक्सक्लेमेशन मार्क. गॉट इट. चलिए अब नेक्स्ट क्या है, आई डिसाइडेड टू, आई डी ई सी आई डी ई डी, डिसाइडेड टू सी ए डबल एल, कॉल आई टी इट एम आई मिमी, आई डिसाइडेड टू कॉल इट मिमी. मैंने डिसाइड किया कि मैं इसको मिमी बुलाऊंगी. ये एक मैंने बात बता रही हूँ, मैं यहाँ कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रही हूँ, यहाँ मैं कोई रिएक्शन नहीं दे रही हूँ, मैं सिर्फ ये बता रही हूँ कि आई विल कॉल इट मिमी, आई डिसाइडेड टू कॉल इट मिमी, मैंने सोचा है कि मैं इसको मिमी बुलाऊंगी. एक बात बता दी, स्टेटमेंट, सो देर विल बी अ फुल स्टॉप. ठीक है, समझ में आ गया, ये हमारा पूरा हो गया. आप देखेंगे मैं यहाँ पर अंडरलाइन कर दे रही हूँ जो जो हमने यहाँ पे किया है. ये देखिए, दीज आर ऑल, these are all the punctuations that we used, full stop, question mark and exclamation. ये सारे हमारे full stop है, ये exclamation है, ये question mark है. full stop, question mark, full stop, exclamation, full stop, and our paragraph is complete. हमारा पूरा paragraph ये पूरा हो गया. अब मैं एक साथ आपको इसको पढ़ के बताती हूँ. ठीक है, I found a kitten below my bed this morning. What a cute animal it was. But where did it come from? I picked it up and held it close to me. It mewed softly. Was it hungry? I took it to my mother to show her what I had found.
She poured some milk in a saucer for it to drink. How quickly it lapped it all up. I decided to call it Minnie. Now you can note down. आप चाहें तो इसको अभी नोट कर सकते हैं. पैराग्राफ इज ऑलरेडी गिवन इन योर बुक. आपकी बुक में पैराग्राफ पहले से ही दिया हुआ है. आपको सिर्फ ये जो फुल स्टॉप एक्सक्लेमेशन मार्क और क्वेश्चन मार्क ही लगाना है. तो ये आप अपनी बुक में ही कर लीजिए. बाद में इसको अपनी इंग्लिश की कॉपी में नोट कर लीजिएगा. ठीक है, दिस यू डू इन द कॉपी. आपको कॉपी में करना है. ओके, बुक में अभी ये जो फुल स्टॉप है, क्वेश्चन मार्क है, एक्सक्लेमेशन, दैट यू मार्क इट इन द बुक. बुक में मार्क कर लीजिए इन जो आपका पैराग्राफ दिया है उसमें, और बाद में इसे आप इंग्लिश की कॉपी में उतार लीजिएगा. ठीक है, अब इसको मैं इरेज कर देती हूँ. इरेज कर देते हैं. लेट मी इरेज इट. ये हो गया हमारा ग्रामर ग्लू. ये हमारा ग्रामर ग्लू वाला पोर्शन पूरा हो गया है. नाउ वी विल डू नेक्स्ट पार्ट ऑफ द एक्सरसाइज, दैट इज कॉल्ड वर्ड बिल्डिंग. अब हम क्या करने जा रहे हैं? वर्ड बिल्डिंग. WORDBUILDING. वर्ड बिल्डिंग. ये भी आपके पेज नंबर 14 पर दिया हुआ है. आपकी बुक के पेज नंबर 14 पर दिया हुआ है वर्ड बिल्डिंग. इसमें क्या करना है? द वर्ड गिवन बिलो आर इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर. सर्कल द वर्ड विच ब्रेक द सीक्वेंस. ओके, वेरी इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज इज दिस. आप देखेंगे एक लाइन से वर्ड्स दिए हुए हैं. द वर्ड्स आर रिटन इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अल्फाबेटिकल ऑर्डर? ये वर्ड आपने पढ़ तो लिया. ALPHABETICA, अल्फाबेटिकल ऑर्डर. अल्फाबेटिकल ऑर्डर का मतलब क्या होता है? अल्फाबेट किसको बोलते हैं? अल्फाबेट इंग्लिश के जो लेटर्स होते हैं A to Z, इसको हम बोलते हैं अल्फाबेट. इंग्लिश में जो लेटर्स हैं A to Z, चाहे वो कैपिटल हो चाहे वो स्मॉल हो, इनको हम बोलते हैं अल्फाबेट. ए से जेड तक क्या है? अल्फाबेट होता है. तो वर्ड्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर मतलब जिस ऑर्डर में अल्फाबेट होते हैं. अल्फाबेट का ऑर्डर क्या है ये तो आप सबको पता है ना? अल्फाबेट का ऑर्डर तो सबको पता है कि पहले ए आता है, उसके बाद बी आता है, फिर सी, फिर डी, ई, एफ, जी, एच, आई, जे, के, ए, एल, एम, एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस, टी, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड. दिस इज द सीक्वेंस. ये सीक्वेंस है. ए के बाद डी तो नहीं लिखते, ए, डी, पी, एच, के, ऐसे तो नहीं लिखते हैं. दिस इज नॉट द ऑर्डर, इजंट इट? हमारा ऑर्डर क्या है? ए, बी, सी, डी. उसको बोलते हैं अल्फाबेट का ऑर्डर है ये. दिस इज अल्फाबेट ऑर्डर. तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में वर्ड्स का होने का मतलब होता है कि जो भी वर्ड है वो उनकी जो स्टार्टिंग जो लेटर है उस वो अल्फाबेट के अकॉर्डिंग है. मैं एक एग्जाम्पल दूंगी फिर ये वाला बताऊंगी. जैसे कि लिखा है मैंने AEROPLANE, फिर मैंने लिखा है BALLOON, फिर मैंने लिखा FISH, फिर मैंने लिखा KITE, ओके. अब ये क्या ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में है? यस. कैसे है? आप देखिए यहाँ पे ए है, बी है, एफ है और के है. अल्फाबेट के ऑर्डर में जब आप ABCD लिखते हो तो पहले ए आता है, उसके बाद ही बी आता है. भले हमारे पास कोई वर्ड सी का नहीं है, डी का भी नहीं है, ई का भी नहीं है, उसके बाद एफ का है, लेकिन ये तो मानते हो कि एफ बी के बाद ही आता होगा. मतलब बी से पहले तो एफ नहीं आता होगा. बी के बाद सी डी ई है, पर हमारे पास सी डी ई के कोई वर्ड नहीं है, सीधा एफ वाला वर्ड है. तो ये एफ आया. एफ ना बी से पहले आता है ना ए से पहले आता है. ठीक है, फिर हमारा आया के.
जी से हमने कोई वर्ड हमारे पास नहीं है, एच से नहीं है, आई से नहीं है, जे से भी नहीं है, फिर हमारा के से वर्ड है। तो ये जो के है ये एफ से पहले तो आता नहीं है, ना ही ये बी से पहले आता है, ना ही ए से पहले आता है। तो ये वर्ड जो है ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में है, जिस ऑर्डर में हम अल्फाबेट लिखते हैं वो ही ऑर्डर में है ये, ठीक है। मतलब हमने कोई भी वर्ड ऐसा नहीं लिखा है जो किसी से पहले आ जाता है। F जब भी आएगा B के बाद ही आएगा, K जब भी आएगा F के बाद ही आएगा, है ना। तो ये है अल्फाबेटिकल ऑर्डर, इसी को बोलते हैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर। अगर कुछ वर्ड्स हम यहाँ पे ले लेते हैं, M A N G O, मैंगो, ठीक है। T J U G, जग। B A G, बैग। G U N, गन। E-A-G-L-E, ईगल। अब जैसे ये वर्ड्स दिए हुए हैं, अब इसको अगर हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अगर हमको अरेंज करना होगा तो हम कैसे करेंगे। अब जब ए बी सी डी लिखते हो तो कौन सा वाला लेटर है जो सबसे पहले आता है, विच लेटर कम्स फर्स्ट। ए बी सी डी जब आप लिखते हो, ए से हमारे पास मान नहीं है यहाँ पर, लेकिन जब हम ए बी सी डी लिखते हैं तो इनमें से जो लेटर्स हैं हमारे पास सबसे पहले कौन सा आता है सीक्वेंस में, बी आता है, है ना। ए का तो हमारे पास है नहीं, तो बी से बैग हो गया। सी से कोई वर्ड नहीं है, डी से भी नहीं है, सी से नहीं है, डी से नहीं है, तो इसके बाद क्या आता है डी के बाद, ई। ई से वर्ड है, है, तो लिखेंगे ई ए जी एल ई, ईगल, ठीक है। फिर एफ से हमारे पास वर्ड नहीं है, जी से है, जी से क्या है, गन है। एच से कुछ नहीं है हमारे पास, एच से नहीं है ना, आई से भी नहीं है, जे से है, ठीक है। के से नहीं है, के से नहीं है ना, एल एम, एम से है। फिर एन ओ पी क्यू आर एस टी से हमारे पास नहीं है। तो ये हमने अरेंज कर लिया अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। अल्फाबेट जब हम लिखते हैं तो इन इन लेटर्स का क्या ऑर्डर है, क्या कोई ऐसा लेटर है जो ये इसके पहले आता हो, या ये इसके पहले आता है, या ये इसके, ऐसा तो नहीं है। जी कभी भी बी से पहले नहीं आएगा, ई कभी भी बी से पहले नहीं आएगा, बी कभी भी जे के बाद नहीं आएगा, जे कभी भी एम के बाद नहीं आएगा, है ना अल्फाबेट में। तो इसको बोलते हैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर। समझ में आया आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर समझ में आया। नाउ इसी पर बेस्ड है हमारा जो एक्सरसाइज है। अल्फाबेटिकल ऑर्डर का मतलब होता है जिस ऑर्डर में हम अल्फाबेट लिखते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर लेटर का हमारे पास वर्ड हो, लेकिन वो लेटर ए बी सी डी जब हम लिखते हैं तो उसके सीक्वेंस में कब आता है। तो इसको सीखने के लिए अगर आपको कुछ डाउट है तो पहले आप क्या कर लो, जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी Q R S T U V W X Y Z, ये हमारा अल्फाबेट हमने लिख लिया, लेटर्स लिख लिए, इंग्लिश अल्फाबेट हमने लिख लिया A से Z, लेटर्स फ्रॉम A टू Z इन प्रॉपर सीक्वेंस, ठीक है। अब हमारा क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है, द वर्ड्स G I V E N given, B E L O W, A I R in, A L P H A, B E T I C A L, alphabetical alphabetical order, okay। सर्कल द वर्ड विच ब्रेक्स द सीक्वेंस, सी आई आर सी ए, सर्कल द वर्ड विच बी आर ई ए के, ब्रेक द सीक्वेंस, एस ई क्यू यू ई एन सी ई। नाउ यू विल फाइंड सम वर्ड्स गिवन बिलो, यू हैव टू सर्कल दैट वर्ड विच इज़ ब्रेकिंग द सीक्वेंस, जो सीक्वेंस को तोड़ रहा है, जो अल्फाबेट के जो ऑर्डर में वर्ड्स हैं उस सीक्वेंस को जो ब्रेक कर रहा है। इसको जब करेंगे तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। चलिए फर्स्ट हम ले लेते हैं
अच्छा, एक और जो इसमें मैं बताने जा रही हूँ इस एक्सरसाइज में, ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर वाला है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, वो मैंने एक्सप्लेन किया है कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर कहते किसको है। लेकिन इस एक्सरसाइज में जो हम अभी करेंगे, इसमें प्रॉपर अल्फाबेटिकल ऑर्डर ही होना चाहिए। मतलब अगर हमारा सीक्वेंस सी से शुरू हो रहा है तो सी डी ई एफ के बाद जी ही आना चाहिए। अगर हमारा सीक्वेंस यू वी डब्ल्यू है तो उस पर एक्स वाला ही आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमने यू वी डब्ल्यू एक्स किया और उसके बाद जेड आ गया, या हमने सी डी ई एफ किया और उसके बाद आई आ गया। सी डी ई एफ के बाद जी ही चाहिए हमको, आई नहीं चाहिए। अगर कुछ ऐसा आता है कि फर्स्ट थ्री वर्ड्स तो हमारे प्रॉपर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में हैं और फोर्थ वाला कुछ लेटर छोड़ गए हैं, तो उसको हम ब्रेकिंग द सीक्वेंस वाला ही उसको मानेंगे। ठीक है, जो इससे पहले मैंने एक्सप्लेन किया, दैट इज टू एक्सप्लेन कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर कहते किसको हैं। लेकिन इस एक्सरसाइज में हमको प्रॉपरली अल्फाबेट ही चाहिए, सीक्वेंस ही चाहिए। मतलब सी है, डी है, ई है, तो उसके बाद हमें एफ चाहिए। सी डी ई के बाद अगर जी है तो वो सीक्वेंस में नहीं माना जाएगा। गॉट इट? चलिए अभी करते, जैसा मैंने बोला कि हम करेंगे तो समझेंगे। तो पहला है हमारा डी, डायनासोर है, डी आई एन ओ एस ए यू आर, डायनासोर है। उसके बाद है E N G I N A। Children, whenever I write something for you, I write it with sound. मैं spelling बोल कर लिखती हूँ, इसलिए कि आपको भी पता चले कि उस word को पढ़ते क्या है, उस word को कहते क्या है, उसको pronounce क्या करते हैं। इसलिए मैं spelling भी बोलती हूँ, word भी बोलती हूँ। E N G I N E, engine। फिर है F L O W E R, flower। इसको फ्लावर बोलते हैं, फ्लावर नहीं बोलते हैं, फ्लावर। ठीक है, फिर उसके बाद है पी ओ पी यू एल ए आर। नाउ लुक एट दीज वर्ड्स, इन वर्ड्स को देखिए, इनके फर्स्ट लेटर को हम देखेंगे। डी ई, ये ई है, ठीक है, एफ पी। अब अल्फाबेटिकल ऑर्डर में देखिए, डी ई एफ, डी ई एफ है। इसके बाद जी वाला वर्ड होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर क्या है, पी है। मतलब यहाँ हमें प्रॉपर अल्फाबेट ही चाहिए। ठीक है, तो ये पी जो है वो सीक्वेंस को ब्रेक कर रहा है ना। डी ई एफ है, उसके बाद पी आ जा रहा है, जबकि एफ के बाद जी आता है। तो इसको हम सर्कल कर देंगे, बिकॉज दिस वर्ड इज ब्रेकिंग द सीक्वेंस। गॉट इट? समझ में आया? अब दूसरा करते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। E A G L E, ईगल, ये तो ईजी वर्ड है। R I V E R is river, river नहीं, river बोलना है। ठीक है, फिर है smooth, S M O O T H, smooth। उसके बाद T A S T Y, tasty। अब देखते हैं कि इसमें कौन से जो letters हैं वो सीक्वेंस में हैं। E R S T, अब यहाँ पर आप देखते हैं R S T, R S T, ये तो प्रॉपर सीक्वेंस में है ना, R के बाद S, S के बाद T। तो ये E जो है वो सीक्वेंस को बिगाड़ रहा है ना। E, या तो E के बाद F G H I J वाले वर्ड्स होने चाहिए थे, E के बाद F G H I J वाले वर्ड होने चाहिए थे। यहाँ पर हमारे पास R S T वाले वर्ड्स तो हैं, R S T, ये E जो है उसने सीक्वेंस को गड़बड़ किया है। तो ये क्या है, दिस इज ब्रेकिंग द सीक्वेंस, इसको हम सर्कल कर लेंगे। समझ में आया आपको? चलिए अब हम इधर चलते हैं। M O N E Y, मनी। N E I G H B O U R, चुड़न, ये वर्ड को क्या पढ़ते हैं, नेघबर नहीं बोलेंगे। N E I G H, नेघ नहीं है ये, इसका प्रोनंसिएशन है नेबर, थोड़ा सा ट्रिकी है, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आएगा। इसको क्या बोलेंगे, नेबर, नेबर। ठीक है, इसमें बहुत सारे लेटर्स आपको साइलेंट वाले हैं, इसीलिए इसका प्रोनंसिएशन है नेबर। बोल के देखिए, नेबर, N E I G H B O U R, ये क्या है, नेबर, नेबर मतलब जो हमारे पड़ोस में होते हैं, ठीक है, पड़ोसियों को बोलते हैं नेबर। उसके बाद है हमारा लाफ, L A U
love. उसके बाद है O R A N G E, orange. Money, neighbor, laugh and orange. ये भी देखिए, ये मैं इसको फिर से आपके लिए लिख भी देती हूँ, पढ़ देती हूँ, कट गया था क्योंकि L A U G H, इसको बोलते हैं laugh. आपको कहीं फ दिख रहा है, laugh बोल रही हूँ मैं, laugh. कहीं फ है, साउंड है, आ रहा है, लेकिन F नहीं दिख रहा है. क्यों? ये जो जी एच है ना, ये फ का साउंड दे रहा है. एल ए यू जी एच गिव्स द साउंड फ, जी एच का फ साउंड आ रहा है ना. थोड़ा सा ट्रिकी. इसको पढ़ेंगे लाफ. क्या पढ़ेंगे? लाफ. यहाँ पे कहीं एफ नहीं है, यहाँ पे पी एच भी नहीं है, लेकिन फिर भी ये लाफ है. एल ए यू जी एच इंग्लिश लैंग्वेज ऐसे ही है, ठीक है. इसको पढ़ेंगे लाफ. पर अब चलिए आ जाते हैं फर्स्ट लेटर पे, एम एन एल ओ. अब आप बताइए किसने कौन सीक्वेंस तोड़ रहा है. एम एन के बाद ओ आता है ना, एम एन के बाद ओ आता है. ये एल है ना, ये बीच में आ जा रहा है. एल को पहले होना चाहिए था, या तो ये स्टार्टिंग में होता तो एल एम एन ओ हो जाता, लेकिन एल जो है वो बीच में आके इसने क्या किया, सीक्वेंस को ब्रेक कर दिया. दिस दिस ब्रोकन द सीक्वेंस. एम एन ओ तो ठीक है, ये एल बीच में घुस गया है, इसलिए एल इज ब्रेकिंग द सीक्वेंस. ठीक है, अब आ जाते हैं नंबर फोर पे. पी ए आई एन टी पेंट, जी ए आर डी ई एन गार्डन, एच ओ यू एस ई हाउस, आई जी एल डबल ओ इग्लू. अब इसमें देख लेते हैं पी जी एच आई, जी एच आई, जी एच आई, तो प्रॉपर सीक्वेंस में है. देखिए जी एच आई, जी एच आई, तो कौन तोड़ रहा है सीक्वेंस को? विच वर्ड इज ब्रेकिंग? पेंट. पेंट ने सीक्वेंस को ब्रेक कर दिया है ना. पी को, पी तो यहाँ पर है ना, तो यहाँ या तो यहाँ पर हमारा एफ वाला वर्ड होता, एफ जी एच आई हो जाता, तो जी एच आई तो सीक्वेंस में है, बट पी इज ब्रेकिंग द सीक्वेंस, सो हम इसको सर्कल करेंगे. अब आ जाते हैं लास्ट जो हमारा वर्ड है, वो है जे. थोड़ा सा इसका सर्कल हम छोटा कर दें तो इसमें उसको अकोमोडेट करना ईजी हो जाएगा. जे ए सी के ए एल, दिस वर्ड इज कॉल्ड जैकल. जैकॉल नहीं होता, जैकल. क्या बोलना है? जैकल. उसके बाद है जेड डबल ओ जू, के आई टी ई काइट, और एल ई एम ओ एन लेमन. अब इसमें देख लीजिए जे, सब फर्स्ट लेटर को जे जेड के एल, जे के एल, जे के एल, ये तो प्रॉपर सीक्वेंस में है. जेड जो है वो सबसे लास्ट में होता है, जो कि बीच में घुस गया है ना. जे के एल इज इन प्रॉपर अल्फाबेटिकल ऑर्डर, बट जेड जो है वो सबसे लास्ट में, बट हियर इट इज इन द मिडिल, सो दिस वर्ड इज ब्रेकिंग द सीक्वेंस. तो ये है हमारा फर्स्ट जो ए पार्ट है वर्ड बिल्डिंग का. दिस एक्सरसाइज वी हैव कंप्लीटेड, एंड जो बाकी का हमारा एक्सरसाइज है दैट वी विल डू इन द नेक्स्ट वीडियो. आज की वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करते हैं. अगर किसी तरह का डाउट है, यू नो दैट यू कैन आस्क मी इन द ऑनलाइन क्लास. ओके, वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू.